एक ट्रैक्टर कंपनी के मालिक को लग्जरी कार का बहुत ही शौक था और अपने इस शौक को पूरा करने के लिए उन्होंने उस समय की सबसे लग्जरी स्पोर्ट कार फरारी 250 को खरीदा। लेकिन दोस्तों फरारी के कुछ टाइम तक चलाने के बाद उनको उस कार के क्लच में कुछ खराबी नजर आई और ये प्रॉब्लम सीधा वो फरारी के मालिक एंजो फरारी को बताने चले गए। पर उनकी ये बात एंजो फरारी को पसंद नहीं आई, तो उन्होंने ट्रैक्टर कंपनी के मालिक के इंसल्ट करते हुए कहा, फरारी को हैंडल करना तुम्हारे बस की बात नहीं। जिसके बाद ट्रैक्टर कंपनी के मालिक ने इस बात को इस कदर अपने दिल पर लगा दिया कि फरारी को टक्कर देने के लिए अपनी खुद की कार कंपनी खोल दी और ऐसी कार बनाई जिसको दुनिया आज लैम्बोर्गिनी के नाम से जानती है।